सर्दियाँ घर मंडी वाला सिलसिला भी शुरू किते घर मंडी भेजने ठीक है सर जी अंडे फिलहाल ठंडे ही है ना गर्म तुझे आपको ना सर्दियाँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं नुमान मुगल और तक करियो अपना फैमिली यूट्यूब चैनल नुमान मुगल ऑफिशियल। उम्मीद करना ठीक ठाक हो सो हैरियत सो और अल्लाह ताला ने हिफ्ज़ व अमान च सो। इस टाइम असा मौजूद हाँ पलाक ने अंदर असा मौजूद हैं साकब नवाज कश्मीरी। बिल्कुल इन्हें रिक्वेस्ट की थी कि इन्हें एक फार्म बनाया ठीक है। काफ़ी ज़्यादा कुकड़ वगैरह रखे ने कुकड़ियाँ अंडे वगैरह भी बेचने तो इसने मतलब इन्हें आया सी कि वीडियो बनाओ इन्होंने असा फार्म में आए हाँ बाकी अस मौजूद हैं तो बाकी असा इन्होंने गल्लां बातां शुरू करने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। साकब भाई जरा तुसें रिक्वेस्ट की अस रिक्वेस्ट पर आए हाँ तो तुसें चैनल चलाने चैनल से कश्मीरी बैठक तो फिर फार्म वाली साइड फार्म रखी कि कुकड़ियाँ शुकड़ियाँ क्या सीन है आखिर। सब तो पहले तो शुक्रिया आए कोई मसला जनाब अस हाजिर हाँ जी। असल च यूट्यूब चैनल भी है वो भी चलो एक रोज़मर्रा मामला है लेकिन यूट्यूब में चूँकि जो स्टार्ट किया मैं उसले भी तमाम जो दोस्त तकने सन बशमूल तुसा भी उन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि इसकी एज अ पार्ट टाइम जो ना उसकी रखा जाए। तो जो फार्म वाला सिस्टम है ये तकरीबन 3 साल जारी रहा। पहले साल को थोड़ा तजर्बा किया थोड़ा बहुत सीखा फिर पिछले साल भी थोड़ा जहा अच्छा रिस्पॉन्स रहा। इस साल इसकी माशाल्लाह थोड़ा जैसा एक्सटेंड किया क्योंकि पिछली दफ़ा हमारे को सिर्फ एक नस्ल सी उस साल में लाया और इंक्यूबेटर जोड़े होने जो बच्चे कटाने वाली मशीन है जिसे अपनी जबान च आखी सकने वो भी मैं अपनी रखी हुई है। तो उस तो इलावा हमारे को मुख्तलिफ ब्रीडां जड़ियाँ स्पैशल ब्रीडां उन्होंने और ज़्यादातर जी डिमांड लोगों ने होनी है लोकली में फील किया वो है कि गाँव देहात रहने के बावजूद भी असा खालस देसी अंडे नहीं लभने क्योंकि अंडे जो अजकल काफ़ी क्वालिटियाँ आई चुकी हैं। उस बाद मैं फैसला किया अगर हमारे को एक प्लेटफॉर्म मौजूद है क्यों ना इसकी एक्सटेंड किया जाए थोड़ा जहा तो इतने जरा ना देसी अंडे वगैरह रखे जाए। अच्छा सर्दियाँ भी आई सर्दियाँ भी आई तो इन्हें जरा ना देसी जड़े अंडे वो भी बेचने शुरू करी कि स्पैशल इन्होंने फार्म है तो बंदे कोई रिस्पॉन्स भी देने को नहीं माशाल्लाह बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स है लोगों का। देखो जी मैं एक चीज़ अक्सर आना होना अगर तुम खालस कोई चीज़ बेचने हो ना खालस कोई भी चीज़ बेचने हो तो रिस्पॉन्स तुसा की माशाल्लाह अच्छा ही लपसी लोगों की तरफों। अक्सर ये लोग गिला करने में तक के अक्सर दुकानदार हुए गिला करने जेडे मार्जिन लालच अच्छी तो ज़्यादा मार्जिन चक्कर रातों रात अमीर बनने चक्कर में वो 2 नंबर चीज़ की 1 नंबर करते जिले बेचने ना उसलिए थोड़ा जहा उनकी नेगेटिव फीडबैक आई सकने मिलना। सो चीज़ अच्छी बेचो तो इंशाल्लाह कस्टमर जरूर ऐसी जी क्यों नहीं इशना। अच्छा ये जो कुकड़ियाँ रखियां कुकड़ियाँ कुकड़ देसी हैं सारे जी प्योर देसी एक रहने माशाल्लाह क्योंकि पहले दफ़ा मैं आंदे सन अच्छा वो भी देसी टाइप ही आंदे सन तो उस तो बाद फिर इन्हें जो अंडे होए मैं उन्होंने जो अपने बच्चे शच्चे कटाना रहा वो बच्चे तैयार हैं तो उन्होंने अंडे देने ना। अच्छा अंडे देने तो माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा कुकड़ हैं बैक साइड भी मौजूद हैं बाकी इस सही जगह या कोई नीचे भी है नहीं ये असली जगह की मैं कोई थोड़ा जहा हिस्सा तकसीम किया हुआ इस तरह के चंद कमरे हमारे को उस बाद बरामदा उसने मैं मुख्तलिफ सैक्शन भी बनाए हुए हैं मैं क्यों इंशाल्लाह कैजुअली दसा सैक्शन इस तरह बनाए हुए हैं कि मुख्तलिफ ब्रीडर हमारे को जिसमें HIV है आस्ट्रोलोपन उस तो इलावा हाई पाफन ब्लैक पाफिच हमारे को मौजूद हैं इसलिए उस बाद सील हमारे को खुलने शुलने का शौक तक नहीं लेकिन मौजूद हैं ठीक है जी जी। उस तो बाद एक कुकड़ी है हमारे को जी डबल गुल्फा जिसकी सुने होना जी सर्दी होनी है ना वो भी नस्ल है मेरे को मतलब मुख्तलिफ नस्ल तो उन्होंने मैं सैक्शन ही तकसीम किया हमारे को बाहर माशाल्लाह 1.5 कनाल जगह है जी मैं तुम बाहर जुली दसा इंशाल्लाह और 1.5 कनाल जगह की मैं जंगला ले कवर किया हुआ तो उसने इन्हें बाई ना होना है क्या उसी कि हमारे को इसलिए वाफर मकदार गंदम बिल्कुल मकाई बाजरा फर्स्ट क्लिप तक क्या होती कि काफ़ी ज़्यादा जरा इस साइड इतने घलोटियाँ पियाँ दाने नहीं देसी खुराक बने बाजरा था जी जी बाजरा गंदम दा मकाई मैं बाजरा कोशिश करें होना पंजाब साइड तो उतो जरा मंगाओ 60-70 मन जितना जरूरत है उतना गठिया मंगाई गंदम से पता प्लाक तो लभी जानी है मकाई भी इधर कोटली साइड तो कोरटे साइड तो अच्छी रेट पर लभी जानी है क्योंकि थोड़ा गठिया चीज़ा की सस्तियाँ लभी जानी तो उधर मंगाई ना होना इन्हें एक देसी माहौल उस तो इलावा मैं बाग भी लाया मैं भी इंशाल्लाह दसा इन्होंने वास्ते स्पैशल जिथे स्टाला अपनी जबान समझी वो रहा हुआ क्योंकि उसने कैल्शियम होनी है उन्होंने वास्ते अच्छी होनी है अंडा उसने मजबूत होना ये अक्सर लोग गिला कर रहे हैं जी अंडे ना छिलका टूटी गया वो छिलका अंडे ना इस वजह से टूटना अगर सो इसकी स्टडी करो साइंस के गल ने छिलका इस वजह से टूटना जिला उस छिलके ने कुकड़ी की जिला कैल्शियम की कमी होती ना उसने वजह तो छिलका टूट सी कैल्शियम की कमी पूरी करना फिर पालक भी मैं रही जी जी साग शाग भी देना कि माशाल्लाह पूरा। अच्छा ये दसो कि कुकड़ इतना ज़्यादा रखे हुए हैं बाकी
अगर कोई बंदा है जी कि असें देसी कुक्कड़ चाहिए असां घर कोई दे खासां तो फिर भी देई होने कुक्कड़ भी देई होने आ। मैं काफ़ी दोस्तों ने इसरार किया सी कि सोने नहीं कुकड़ी ला साहब ही ना वे रोज़ अंडे किन्ने को क्या बारी जबा करेगी ना। तो काफ़ी दोस्त पूछने रहे कुकड़ियां के बारे में। मैं कोई तकरीबन 350-400 के करीब इस सीजन में मैं कुकड़ी सेल की है, लेकिन हुण मजीद ना सेल करना क्योंकि आपने प्रोडक्शन कटी जानी अंडे जड़ा ना जी, प्रोडक्शन कटी जानी है। बाकी इन्हां कोई नुकसान नहीं होना मतलब देखो जी, फ़ायदा और नुकसान अल्लाह ताला ने तरफों होना। मैं पहली दफ़ा जिसले असें कम शुरू किया वालिद साहब कोई रिसर्च की इस चीज़ ने बारे च ते असां इस्लामाबाद उसले त्राड़ की जगह आ उस फार्म वगैरह काफ़ी उत्थों असां गए मुर्गी आंदी उसले तकरीबन ठीक सी रेट 650-700 रुपये एक पीस असें मुर्गी नाल अंडे देने वास्ते तैयार नहीं सी वो असां घर आंदियां जी नुमान साहब कोई तकरीबन 3.5 लाख रुपये ने असां मुर्गियां आंदियां। अच्छा डेली जी उन्हें कि अचने से सर्दी पी गई डेली नहीं 15-20 मरना शुरू हो गया। तुसां जी तुसां हुण जिसलै कुसै चीज़ पर इन्वेस्ट करने हो खास तौर पर बंदा जिसलै नवा होना तो डेली ना 15-20 यानी कि 15-20 ना आखो 15-20 हज़ार आखो ना डेली नुकसान होना है बड़ा मुश्किल होना। लेकिन फ़ायदा और नुकसान कारोबार भी साथ साथ चला रहना। बिल्कुल ये गल है कि जो कारोबार च कोई लगा रहना तो माशाल्लाह काफ़ी कसीर तादाद जिन्हें मौजूद हैं। बाकी साइड अंदर पिंजरे भी लगे हुए जुलिए से दसा को के पिंजरे लगे हुए साकिब साहब असां मौजूद हैं बाकी ये बस असल नुमान साहब तो आया सेकंड टाइम तकरीबन 1:30-2 बजे नाल या इससे पहले जिससे थोड़ा टाइम लगा ना इन्हें अंडे वगैरह उनको कैमरा मारो तो पे वे बिल्कुल ये जियां स्पेशल टोकरियां असां रखियां वन बिल्कुल जगह पर मौजूद होने थे। ये कोई ताबर वाली भी नहीं अंडे देने से बैठी अच्छा अंडा देने से बैठी हुई है अंडे सा जा देनी है भाई टुकरियां लगी हैं ज़्यादातर कोशिश करें होना कि इतने दें क्योंकि अगली टोकरी भी तक उस अंडे दी चाहे कोई नहीं पे वे बिल्कुल मतलब है कि ये दे विच कोशिश ये होनी है कि अंडे पे वे 3 अंडे पे वे बाकी एक कुकड़ी बैठी हुई है अंडा देने ते अल्लाह इसकी क्या आखने ने ये जनाब छाना टाइप होना है इसने भी जैसा बाने होने खुराक बाई उड़ो इसने। अच्छा लेकिन ये तरीका ज़्यादातर मैं आंदा से स्टार्ट ही जिसमें चत्ता दिसी गया है क्योंकि ये ज़्यादातर करने वाले पोल्ट्री फार्म वाले यूज़। अच्छा फीड इच्छा बाने ने बनस्बत असा कोशिश करना है नहीं खोलने के पहले फीड ना छटा मारा जाए। फीड की मुराद जनाब के मकाई बाजरा से मिक्सचर बनाया ठीक है उसमें थोड़ा ज़मीन पर छटा मारो क्योंकि कुकड़ी जो चुगी तो दाना खासी ना अपनी जबान चुगना आना है क्योंकि दाना खासी तो ज़रा अच्छा फील करती एनर्जेटिक फील करती और उसमें डाइजेस्टिव सिस्टम भी ठीक है बिल्कुल बिल्कुल। बाकी ये नीचे तक ये बच्चे भी मौजूद हैं ठीक है बाकी नहीं लाइट भी लाई हुई ने इन्होंने वास्ते सर स्पेशल लाइट लाई हुई है ताकि क्योंकि हुण सर्दी है सर्दी जिन्हें टेंपरेचर की जरूरत होनी है टेंपरेचर मेंटेन करना है। ये बिल्कुल छोटे दा ये जेडे अगे ने थोड़े बड़े न ठीक है ये भी सारे अपने घर ने बच्चे ने मुस्लिम नस्लों से क्रॉस कराई ना ताकि अंडे ने प्रोडक्शन मजीद बेहतर हो। एक कमरा इसमें मुर्गियां रखी हुई लेकिन इसमें जो बाहर उन्होंने टाइम बिल्कुल एक कमरा या ये नुमान साहब अगर सुने कैमरे चलाने की कवर करो ये कि नॉर्मल कुकड़ा को थोड़ी जी अलग दिसन उसने बजाय कि इन्होंने लत्तां पर बाल अच्छा ये लत्तां पर बाल हैं जिससे ने लंबे लंबे बाल इन्होंने लत्तां पर मौजूद हैं इस वजह तो क्योंकि एक स्पेशल नस्ल होनी है। अच्छा कबूतर वैसे रखे हुए हां शौक ने तौर पर शौक ने तौर पर तको इन्हें कबूतर भी रखे हुए क्या कोई न कबूतर नस्ल है लकी है नवाई है केड़े सर कुकड़ियां के बारे में पता कबूतरां ने इतना नहीं पता। अच्छा कबूतरां के बारे में पता बिल्कुल ये अगे एक नस्ल और है कुकड़ा नहीं इन्होंने लत्तां पर भी बाल हैं ये सर इस्लामाबाद तो आंदी सी नस्ल। अच्छा ये माशाल्लाह ज़्यादातर लोग वो रखने ना जेडे शहर थाए लोग रहने जिन्हों को ज़्यादा जगह नहीं होनी वो लोग नहीं रखने क्योंकि नॉर्मल कुकड़ा नहीं बनस्बत एक कुकड़ इतना तंग नहीं करना बंदे। अच्छा ये भी अंडे देने लेकिन अंडे का साइज बहुत छोटा ठीक इन्होंने अपना हुण ये जेडी इन्होंने एज है ना ये तकरीबन है इसलिए 9-10 महीने ने है। अच्छा लेकिन साइज तक इन्होंने इतना साइज ज़्यादा ग्रोथ नहीं करेंगे उस नाल की मुर्गी दिसनी उसी इसने नाल जी मुर्गी से दिसनी लगी हुई जिसने चूफड़ जा आखी सकने ऊपर थोड़ा लंबा है शाइनिंग वाला ये सर रखी हुई है ये डबल गुफा इसना होना ठीक है मजीद भी कैसे जगह बनाई हुई है ताकि कुकर वगैरह ना कोई दिन मुख्तलिफ किए जान रखे जान। उस अलावा इस कमरे में बहुत ज़्यादा असां रखे हुए जनाब ये कुकर ये आस्ट्रोलोब और HIV क्रॉस नस्ल असां रखी हुई है ये सेपरेटली इसकी जड़ा ना बाग करके रखा हुआ मैं बंद किए मैंने मिक्स ना हो जाए। अच्छा ये तक कुकड़ अंदर से कुकड़ों से दसे हुण बाहर को पालक शालक लाई ने बाग लाए ने बाकी बाहर जुली से दसने हैं बाहर इंशाल्लाह जी साकिब साहब लेकिन पहले क्योंकि बाग है नुमान साहब स्पेशली जड़ा ना चलो लोग तो खाने ना बिल्कुल ये इन्हां वास्ते भी लाए हुए हैं ये बेसिकली शलजम अपनी ज़बान अच्छा ये शलजम है इसमें पत्ते जेडे अच्छे होने ये एक सलाद पता है इंग्लैंड भी जेडे लोग रहने ना ज़्यादा यूज़ करने होने। अच्छा इसमें भी कैल्शियम की खासी मकदार होनी है ये भी चलो इन्हां वास्ते डाइजेस्ट करने वास्ते अच्छे ये सरकार अगर मैं की दसता हूँ चलो आए हो नाल इंशाल्लाह वाला की चेक भी करासा ये क्या चीज़ है जी पहली दफ़ा तक तुम सोचने हो गाजर है लेकिन ये गाजर नहीं है मूली है। अच्छा ये थोड़ी जी आया अपना उसी क्या जापानी जेडे बी होने ना हाइब्रिड बी ये वो है
इसने जेह्ड़ा कलर है ना वो अच्छा रेड होना थोड़ा जिहा, इसने जेह्ड़ा साग आखी सकने हो वैसे तो अस वेस्ट करी होने हैं, लेकिन ये भी कुकड़ियां ये तो नहीं खानियां नहीं, ये नहीं खानी है पर इस लेकिन ये खानी अला ला ये खानी उसके अलावा गोभी है, टमाटर लाए हुए अच्छी उसकी क्या नस्ल ने ये टमाटर ठीक है। टमाटर बीइंग लैंड से बंदे एक से हमारे तोहफा पे जैसे तो मैं लाइन, क्योंकि इसमें टमाटर ज़्यादा होना है ना। उसके बाद थूम है, प्याज आई जो आगे जरूर थूम प्याज है सर, ठीक है। उसके अलावा थूम दा प्याज इस जगह लगे भी लाया हुआ बाकी चीज़ करी जगह से दिसनी है उत्थे मुख्तलिफ जगह पर मूली शलजम गाजर ये चीज़ां अस जेह्ड़ा ना मिक्स बिल्कुल मैं आना के सारा कम देसी रखे ने बिल्कुल ये जेह्ड़ी है ना ये अपनी नॉर्मल जेह्ड़ी होनी है ना मूली बिल्कुल है ना ये नॉर्मल मूली ठीक है नॉर्मल मूली चलो उसे पेश करसा इंशाल्लाह आए हो इंशाल्लाह ये बिल्कुल अपनी नॉर्मल जेह्ड़ी मूली होनी है कराई। बाकी ये चेक करो ये सुर्ख रंगा च ते सफेद ये तो सही ओरिजिनल है ओरिजिनल। उसके अलावा ये क्या पालक जनाब, पालक उनके एंड हुई है, इसमें काफ़ी दफ़ा यूज़ करी चुके हैं पालक का भी थोड़ा सरिया शरिया साग अगर पीछे मिक्स करी लाया हुआ। उसके अलावा बुन जी जगह से दिसनी है थोड़ी ज़्यादा जगह उत्थे जितना भी लगा हुआ स्टाला रहा हुआ। अच्छा स्टाला जी सर जी बाज़ बंदे शायद भुल गए उसन, लेकिन अस थोड़े बहुत बूटे रखे हुए बाड़े। अच्छा रूह जिसकी अपनी ज़बान सुने कॉटन बिल्कुल है रूह तो ये भी लाए ने मेरा जी ये खुफिया जगह रखी हुई ने जी खुफिया जगह चलो कुकड़ा तो खुफिया रखी हुई है बंदे वास्ते आम ही है पब्लिक वास्ते ठीक भैया कार्टन वगैरह। तो उसके अलावा उनसे तो आ ही गए बाहर जगह दिसनी है ना ठीक है तकरीबन कनाल 1.5 कनाल जगह बनी है इन्होंने वास्ते ओपन मॉल रखा हुआ ताकि अच्छा कुकड़ा वास्ते ओपन मॉल ठीक भैया। ये सारा जंगला मारी सी कॉर्डन ऑफ किताब इस वजह तो किताब के चलो ये इतना फिरन तो बाहर कोई चीज़ भी ना अच्छा वो भी कुदरे ना जाते इन्होंने रखवाली वास्ते फिर 2 कुत्ते भी रखे हुए हैं। अच्छा क्योंकि पता है असा इतना देहाती माहौल है बिल्कुल वगैरह और 100 तरह की चीज़ें वगैरह होनी है। अच्छा इतना निगरानी भी देने हो आपको जी आपको भी देने निगरानी थी होने उसके अलावा 2 कुत्ते रखे हुए जनाब को कमी बेशी है वो भी जरूर जरा ठीक है ऐसे अच्छी तरह इन्फॉर्म करना ठीक है ठीक है। हाँ जी बिल्कुल है माड़े भैन भराओ संगी बेलियो तो बजुर्गो पहले तो तुसें कुक्कड़ दस्से बाकी इन्होंने गल्लां बातां कीतियां फिर गए अस परें जेह्ड़ा इन्होंने बाग है उत्थै हुण मुड़दा आं अपने मेन टॉपिक दी तरफ ते बाकी साकब साहब होर असें दस्सन ते एह् बाकी ना सर्दियें घर मंडी आह्ला सिलसिला भी शुरू कीते आ घर मंडी भेजने ठीक है ते बाकी उन्होंने कोल पुछने हाँ जी साकब साहब सर जी अंडे फिलहाल ठंडे ही है ना गर्म तुझे आपको ना सर्दियां सारे गर्म करने पैने फिर हाले ये ठंडे देने अंडे तो बाकी गर्म जेह्ड़े खुद करने पैने ना आपको अंडे ने उनमें से दसा क्योंकि बहुत सारे लोगों का सवाल होना कि अपनी प्राइसेस वगैरह क्या हैं। प्राइस आजकल जी चली रही है एक दर्जनी 270 रुपये चली रही है, लेकिन मैं पहली बारी शायद मैं समझना मैं चीज़ की उस चीज़ तो पहले मुख्तलिफ लोगों को फार्म लेकिन उन्होंने कम नहीं किया मैं स्क्रीन पर चली रहा उसी मैं एक मुख्तलिफ प्राइस सेक्शन जरा ना बनाया कि अगर सोनी कितनी मकदार सो की चाहिए ताकि एक इक्वली समझी सको प्राइस भी इतनी ज़्यादा ना हुआ है कि आम आदमी नहीं पहुँच तो दूर हुआ है। मार्केट भी तो 320 चली रहा है, लेकिन मैं प्राइस जी है ना एक नॉर्मल जी रखी हुई है ताकि अगर कोई गरीब आदमी भी है जी तो अगर कोई नॉर्मल आदमी भी है तो वो भी उसने भी अप्रोच थोड़ी वह चीज़ बिल्कुल बाकी अंडे उसे चाहिए होंगे इन्होंने फार्म पर मिलसन है जी इन्होंने फार्म मैन प्लाक जरा जी मैन प्लाक दा एड्रेस चली रहा उसी तो चलो इंशाल्लाह ताला कॉन्टैक्ट नंबर भी एड्रेस भी तक किन ते बाकी अज ने रिक्वेस्ट पर आए सा इन्होंने फार्म नी वीडियो बनाई है ते सर्दियां दा जिसी घर मंडे चाहिए होए तो इन्होंने रब्ता करसन बाकी चैनल छोड़ी दे इत्थै आई गए तो इन्होंने लाजमी तावन करना मिलसा बहुत जल्दी एक नई वीडियो नाल अपना बहुत सारा यार खेत में दुआ में याद रखे। अगर तुम साढ़ा यूट्यूब चैनल नहीं सबसक्राइब किया साढ़े यूट्यूब चैनल की सबसक्राइब करी कि नो नाल बेल आइकन की लाजमी प्रेस करें ताकि असने यार नई वीडियो ना नोटिफिकेशन से बासानी मिली जाए। अल्लाह ने की बान।